और आप ये भी भली भांति जानते हैं कि एक बार अगर रघुवंशी वचन दे दे तो फिर पीछे नहीं देखता। इसलिए हे सुमंत्र जी, जाओ, जाकर सबको समझाओ। मैं अपने वचनों का पालन करते हुए 14 वर्ष के बाद पुनः अयोध्या वापस आऊंगा। इसलिए सुमंत्र जी हमें विवश न करें। भैया राम, ये तो बाप बेटे में होता ही रहता है, तो ये सब तो मामूली बात है। थोड़ा उधर कर रहे हो तो लकड़ी न दिखाते, पूरा दिखात। सुमंत्र जी जाओ, जाकर उधर बैठो। वहाँ सब लोगों को धीरज बंधाओ। मैं अपने पथ पर चलने के लिए विवश हूँ। मैं वचनों में बंधा हूँ, इसलिए मैं अयोध्या वापस नहीं चल सकता। आता सिया कुसुम